ये आज अपने पास टाटा टियागो आई हुई है। इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी, ये देख सकते हैं, गाड़ी प्रॉपर स्टार्ट होकर बंद हो जाती है और कभी स्टार्ट भी होती है तो मिसिंग करती है। 3 नंबर का कोड बन रहा है, इसमें फॉल्ट कोड बन रहा है P0353 इग्निशन कॉयल कंट्रोल सर्किट ओपन C। 3 नंबर का कोड बन रहा है। तो जैसा कि मैं चेक किया हूँ सारा सेक्शन गाड़ी का, तो मेरे को ईसम के अंदर प्रॉब्लम लगी है। तो मैं अभी इसका ईसम खोल लिया हूँ और टेबल पे लेके आ गया हूँ। तो ये देख सकते हैं अभी ये ईसम इसका खोल लिया है। तो मैं सारा ये मॉसफेट वगैरह चेक किया हूँ, यहाँ मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं लगी है। तो अभी मैं इसका 40049 वाली आईसी रिप्लेस करूँगा और फिर लगा के आपको चेक करवाता हूँ। तो ये जैसा कि देख सकते हैं अभी मैं ये आईसी निकाल रहा हूँ और ये आईसी दूसरी लगा के आपको चेक करवाता हूँ। तो ये देख सकते हैं ये आईसी मैं निकाल लिया हूँ और दूसरा स्क्रैप बोर्ड है एक मेरे पास, वो स्क्रैप बोर्ड से दूसरी फ्रेश आईसी निकाल, ये फ्रेश आईसी निकाल के ये बोर्ड में डालेंगे इसे। तो जैसा कि देख सकते हैं ये आईसी निकाल लिए, इसको क्लीनिंग वगैरह कर दिए हैं और अब ये आईसी लगाएंगे। फिर ये देख सकते हैं ये आईसी लगा दिया हूँ प्रॉपर तरीके से और अब आपको गाड़ी पे लगा के चेक करवाएंगे प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। ये देख सकते हैं ये दूसरी आईसी है, ये स्क्रैप बोर्ड है, इसमें से आईसी निकाल के डालें। ये 2001 पार्ट नंबर है टाटा टियागो, इसमें एक कॉमन प्रॉब्लम आती है ये। तो ये जैसा कि देख सकते हैं अभी मैं ऐसे ही लगा दिया हूँ बिना ब्रैकेट लगाए हुए, इसे हम लगा दिए और अब गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। इग्निशन स्विच ऑन किए, ये देख सकते हैं ये गाड़ी को किया स्टार्ट और ये देख सकते हैं हाफ सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो गई और रेस वगैरह भी प्रॉपर ले रही है, कोई मिसिंग विसिंग नहीं है। पहले गाड़ी स्टार्ट हो गई बंद हो जाती थी, कभी स्टार्ट होती थी तो मिसिंग करने लगती थी और 3 नंबर में करंट नहीं आ रहा था। ये देख सकते हैं अभी 3 नंबर की सॉकेट निकाल के आपको चेक करवाते हैं। ये देखिए मिसिंग करने लगी। तो अगर आप किसी भाई को भी ऐसी प्रॉब्लम आपकी कार में आए तो आप मेरे दिए गए नंबर पर मेरे से कॉन्टैक्ट करें।